ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਭਗਤੀ ਦੇ ਬਾਰੇ ਫਰਮਾ ਰਹੇ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਪਹਿਲੀ ਉਮਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਭਗਤੀ ਕੀਤੀ ਹੈ, 22 ਵਾਰ ਤੀਰਥ ਯਾਤਰਾ ਕੀਤੀ ਸੀ ਔਰ ਜੱਗ ਮੋਸ਼ੇ ਵੀ ਕਰਦੇ ਰਹੇ, ਲੇਕਿਨ ਬਣਿਆ ਕੁਛ ਨਹੀਂ। ਅਸੀਂ ਜੋ ਕਰਮ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਕਿਸ ਯੁੱਗ ਦੇ ਕਰਮ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਯੁੱਗਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਡੀ ਲੱਖਾਂ ਵਰ੍ਹੇ ਉਮਰ ਸੀ, ਉਹ ਅਸੀਂ ਅੱਜ ਕੰਮ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਉਹਨਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਸਾਨੂੰ ਕੋਈ ਫਾਇਦਾ ਨਹੀਂ। ਕਈ ਵਾਰ ਹਜ਼ੂਰ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਹੈ ਕਿ ਬੱਕਰ ਦਾ ਡਾਕਟਰ, ਬੱਕਰ ਦਾ ਅਫਸਰ, ਬੱਕਰ ਦਾ ਇਸਤਰੀ ਨੂੰ ਪਤੀ, ਬੇਵਕਤੇ ਬੇਸ਼ੱਕ ਹਰੀਚੰਦ ਵਰਗੇ ਹੋ ਗਏ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਅੱਜ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦੇ। ਡਾਕਟਰ ਬੜੇ ਬੜੇ ਹਕੀਮ ਹੋਏ ਹੈ ਪਿੱਛੇ, ਲੇਕਿਨ ਅੱਜ ਸਾਡੀ ਬਿਮਾਰੀ ਦਾ ਇਲਾਜ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਮੌਕਿਆਂ ਦਾ ਡਾਕਟਰ ਹੀ ਕਰ ਸਕਦਾ ਹੈ। ਅਫਸਰ ਵੀ ਕਈ ਬਹੁਤ ਬੜੇ ਜਾਂ ਰਾਜੇ ਮਹਾਰਾਜੇ ਇਮਾਨਦਾਰ ਹੋਏ ਹੋਣਗੇ, ਲੇਕਿਨ ਅੱਜ ਸਾਡਾ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ। ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਅਸੀਂ ਹਮੇਸ਼ਾ ਵਾਸਤੇ ਸੋਚਣਾ ਹੈ ਕਿ ਬਕਤ ਦੇ ਮੁਤਾਬਕ ਕੰਮ ਕਰੀਏ। ਮਹਾਰਾਜ ਤੀਸਰੀ ਪਾਤਸ਼ਾਹੀ ਗੁਰੂ ਅਮਰਦਾਸ ਜੀ ਨੇ ਪਹਿਲੀ ਅਵਸਥਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਕਤ ਦਾ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ। ਪਿਛਲੇ ਜਨਮਾਂ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਪਿਛਲੇ ਜਨਮ ਜਿਹੜੇ ਬੜੀ ਬੜੀਆਂ ਲੰਬੀਆਂ ਉਮਰਾਂ ਸਨ, ਉਹ ਕਰਮ ਕੀਤੇ, ਬਣਿਆ ਕੁਛ ਨਹੀਂ। ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਘਰ ਵਿੱਚ ਹੀ ਭਤੀਜਾ ਨੂੰ ਲੱਗਦੀ ਸੀ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਦੀ, ਉਹ ਬੀਬੀ ਅਮਰੋਸ ਦਾ ਨਾਮ ਸੀ, ਬੜੀ ਪਰੇਮਣ ਸੀ ਲੜਕੀ ਔਰ ਸਤਿਗੁਰ ਦਾ ਹੁਕਮ ਮੰਨਦੀ ਸੀ। ਸੁਬਹਾ ਸੁਬਹਾ ਉੱਠ ਕੇ ਉਸਨੇ ਘਰ ਦਾ ਕੰਮ ਕਰਨਾ ਅਤੇ ਨਾਲ ਸ਼ਬਦ ਪੜ੍ਹਨੇ ਬੜੀ ਲਹਿਰ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਇਹ ਸ਼ਬਦ ਪੜ੍ਹਿਆ, ਜੇ ਸੋ ਚੰਦਾ ਉਗਵੇ ਸੂਰੀ ਚੜ੍ਹੇ ਹਜ਼ਾਰ, ਏਤੀ ਚਾਂਦਨ ਹੁੰਦਿਆਂ ਗੁਰਬਿਨ ਕੋਰ ਹੰਧਾਰ। ਜਦੋਂ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਸੁਣਿਆ ਤਾਂ ਬੜੇ ਹੈਰਾਨ ਹੋਏ ਕਿ ਕੌਣ ਐਸਾ ਹੈ, ਇੰਨੇ ਚੰਦਰਮੇ ਹੁੰਦਿਆਂ ਹੋਈ ਵੀ ਹਨੇਰਾ। ਪੁੱਛਿਆ ਲੜਕੀ ਨੂੰ ਕਿ ਤੂੰ ਕਿਹਦੀ ਬਾਣੀ ਪੜ੍ਹ ਰਹੀ ਹੈ। ਹੁਣ ਆਪਣੇ ਪਿਤਾ ਦਾ ਇਸ਼ਾਰਾ ਦਿੱਤਾ, ਮੈਂ ਕਈ ਵਾਰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਪਾਸ ਗਏ ਹਾਂ। ਕਹਿਣ ਲਈ ਮਹਾਰਾਜ ਤੁਸੀਂ ਜਾਂਦੇ ਰਹੇ ਉਹ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰ ਬਣ ਕੇ, ਉਹ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰ ਬਣ ਕੇ ਤੁਹਾਡਾ ਆਦਰ ਮਾਣ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਰਹੇ ਹੈ, ਨਾ ਤੁਸੀਂ ਕੁਝ ਲੈਣ ਗਏ ਨਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੁਛ ਉਹਨਾਂ ਦਿੱਤਾ ਹੈਗਾ। ਇਹ ਸਾਡੀ ਹਰ ਇੱਕ ਇਨਸਾਨ ਦੀ ਮੰਗ ਜਿਹੜੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਦਿਲੀ ਮੰਗ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਉਹ ਅਲੱਗ ਅਲੱਗ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਜੈਸੇ ਜੈਸੇ ਸਾਡੇ ਖਿਆਲ ਹੁੰਦੇ ਹੈ, ਐਸੇ ਹੀ ਸਾਨੂੰ ਉਹਦਾ ਫਾਇਦਾ ਮਿਲਦਾ ਹੈ। ਜਿਸ ਵਕਤ ਇਹ ਸੁਣਿਆ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਤਾਂ ਬੜੇ ਹੈਰਾਨ ਹੋਏ। ਲੜਕੀ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਕਿ ਬੇਟੀ ਮੈਨੂੰ ਆਪਣੇ ਪਿਤਾ ਦੇ ਪਾਸ ਲੈ ਚੱਲ। ਲੜਕੀ ਨੇ ਕਿਹਾ ਮਹਾਰਾਜ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਮਰਜ਼ੀ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦੀ, ਜਦ ਮੇਰੇ ਪਿਤਾ ਜੀ ਮੰਗਾਉਂਦੇ ਇੱਥੇ ਆ ਜਾਂਦੀ ਹਾਂ, ਜੇ ਤਾਂ ਉੱਥੇ ਭੇਜ ਦਿਉ ਉੱਥੇ ਚਲਾ ਜਾਂਦੀ ਹਾਂ, ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਪਿਤਾ ਦਾ ਹੁਕਮ ਮੰਨਦੀ ਹਾਂ। ਜਦੋਂ ਬੰਦੇ ਦੇ ਅੰਦਰ ਪਿਆਰ ਹੋਵੇ ਉਹਨੂੰ ਗੱਲ ਕਰਨ ਦੀ ਸਮਝ ਆਉਂਦੀ ਹੈ, ਜੇ ਪਿਆਰ ਨਾ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਗੱਲ ਕਰਨ ਦੀ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ। ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਕਿਹਾ ਬੇਟੀ ਤੂੰ ਇਹ ਦੱਸ, ਸਹੁਰੇ ਔਰ ਪਿਤਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿੰਨਾ ਕੁ ਫਰਕ ਹੁੰਦਾ ਹੈ? ਮੈਂ ਵੀ ਤਾਂ ਤੇਰਾ ਪਿਤਾ ਹੀ ਲੱਗਦਾ, ਮੈਨੂੰ ਲੈ ਚੱਲ ਅੱਜ, ਅੱਜ ਹੁਕਮ ਮੇਰਾ ਮਨ। ਲੜਕੀ ਲਾਜਵਾਬ ਹੋ ਗਈ, ਕਿਉਂਕਿ ਜਿੱਥੇ ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਗੁਜ਼ਾਰਨੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਉਹੀ ਪਰਿਵਾਰ ਜਿਹੜਾ ਆਉਂਦਾ ਆਪਣਾ ਆਉਂਦਾ ਹੈਗਾ। ਮਨ ਬੜਾ ਸ਼ੈਤਾਨ ਹੈ ਬੰਦੇ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਮਨ ਬੈਠਾ ਹੈ। ਇਹ ਮੁਸਲਮਾਨ ਫਕੀਰਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਹੈ ਇਸ ਮਨ ਨੂੰ ਕੀਮਾ ਕੀਮਾ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇ, ਜ਼ਰਾ ਜ਼ਰਾ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇ ਤਦ ਵੀ ਇਹਦਾ ਕੋਈ ਵਸਾ ਨਹੀਂ। ਕਈ ਬਲਬਲੇ ਅੰਦਰ ਆਏ ਕਿ ਉਹ ਸਾਡੇ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰ ਸੀ, ਸਾਡੇ ਸੱਜਣ ਮਿੱਤਰ ਨੇ, ਉਹ ਅਸੀਂ ਇਕੱਠੇ ਬਹਿੰਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਸੀ, ਅੱਜ ਰੱਬੀ ਤਾਕਤ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿੱਥੋਂ ਆ ਗਈ। ਪਰ ਫਿਰ ਵੀ ਲੜਕੀ ਦੇ ਨਾਲ ਚਲਾ ਗਏ। ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਉਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਆਦਰ ਮਾਣ ਕਰਨ ਲੱਗੇ ਜਿੱਦਾਂ ਅੱਗੇ ਕਰਦੇ ਸੀ। ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਹੁਣ ਸਾਡਾ ਆਦਰ ਮਾਣ ਨਾ ਕਰੋ, ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਸੇਵਾਦਾਰ ਬਣ ਕੇ ਆਏ ਹਾਂ, ਸਾਨੂੰ ਕੋਈ ਸੇਵਾ ਬਖਸ਼ੋ, ਨਾਮ ਦਾਨ ਦਿਓ।
मेहरबानी करो। गुरु साहब ने सोचा हूँ ये कुछ लैन आए है, ये हूँ कुछ लैन आए है, पर देइए किनो। जिन्होंने 22 बार तीर्थां दी यात्रा की, उन्हां दे विच कुछ ना कुछ माण दी किरण है सी। गुरु साहब ने कहा भाई है कि तू तीर्थां दा इशनान करदा सी, हुण तीर्थां तों पाणी लिया के सानू इशनान कराया कर। मंजूर कर लिया। 6 मील जाना और 6 मील आना, 12 मील रोज का सफर होंदा। बिरध बसता कहना बड़ा सौखा है, करना बहुत औखा है। 12 साल गुजर गए। 12 साल के बाद जेड़ा खजाना ही उन्होंने सौंपया भगती का, वो केड़ा खजाना है जेड़ा साढ़े अंदर 24 घंटे वो शब्द आ रहा है, जिसनों मुसलमाना ने बांगे शमानी किया है, बाणी विच नाम जां शब्द किया गया। और स्वामी जी महाराज उसनु धुन करके फरमाउंदे है, ते होर भी उसदे कई नाम रखे है मुल्क दी भाषा दे मुताबक। वो शब्द अंदर प्रगट होया, वो है भगती दा खजाना। वो खजाना कदी मुकदा नहीं, दुनिया दे खजाने मुक जांदे है, वो खजाना मुकदा नहीं कदी। 12 साल दे बाद उन्हां नूं भगती दा खजाना मिलिया, शब्द अंदर प्रगट होया। फिर उन्होंने बाणी विच दस्या है, ऐस युग का धर्म पढ़ो भाई, पूरे सतगुर सोझी पाई, कि ऐस युग का धर्म पढ़ो, ऐस युग विच की करना चाहिए, सानू पूरे सतगुर ने सोझी पाई। असी पुरातन युगां दे कर्म करते हाँ, सानू ये नहीं पता कि 100 साल साड़ी काल ने, काल भगवान ने साड़ी उम्र रखी है, कि असी लखां वरिया के कम जड़े है वो 100 साल दे विच कर सकते हैं। इहदे बारे कदी असी सोचिया ही नहीं, असी उही पुरातन कर्म करी जांदे हाँ। दुनिया देखो लगी उस पासे दे, ये नहीं समझ आई कि साड़ी उम्र कितनी है, ये कर्म जड़े है कितनी उम्र दे ने, किहड़े युगां दे ने। महाराज तीसरी पातशाही गुरु साहब की बाणी बचारन योग है, जो बाणी च फरमा रहे है ठीक फरमा रहे है कि भगत खजाना भगतन को दी है। भगती का खजाना जड़ा वो किसनू दिता जाता है, जेड़ा कोई भगती करता है, जो काम करता है। कुदरत वालों कलम ऐसी चलती है कि जो काम कोई कर सकता है उन्हों ही काम दिता जाता है, वो कुदरती ही उपरों कला फेर देती है। जेड़ा काम कर नहीं सकता उन्हों काम दिता भी जाएगा तो की करेगा, नहीं जेड़ा काम कर सकता उसे नू ही काम दिता जाता है। महाराज तीसरी पातशाही बड़े प्यार दे नाल फरमा रहे है, आ साढ़े सरपंच साहब बड़े लेट आए जी। हाँ जी, भगत खजाना भगतन को दिया, ना तन सच सोए। अखुट नाम तन कदे न खुटे नाहे, किने न कीमत होए। गुरु साहब जी बड़े प्यार दे नाल फरमा रहे है कि ये खजाना जड़ा नाम दा भाई, ये कदी भी बंद नहीं होंदा, ये बदता जांदा है, एक रसायण बन जाती है। रसायण पारस ते रसायण दा बहुत फर्क हैगा, रसायण घटती नहीं, रसायण बढ़ती जाती है, दिनों दिन बढ़ती जाती है। इस वास्ते गुरु साहब जी फरमा रहे ने कि भगती दा खजाना जड़ा है ये बहुत उच्चा हो सकता है। हाँ जी, अखुटे नाम तन कदे न खुटे नाहे, किने न कीमत होए। नाम तन मुख उजले होए,
हर पाया सच सोए। गुरु साहब जी बड़े प्यार दे नाल फरमा रहे है कि नाम तान मुख उजले होए। बाणी जी भी गुरु साहब जी फरमाते हैं जिन्हां नाम ते आया गे मशक्कत काल, नानक ते मुख उजले केती छुट्टे नाल। जैसी जैसी असी संगत करते हैं ऐसे साढ़े ख्यालात बन जाते हैं। जे अच्छी संगत करांगे साढ़े अच्छे ख्यालात बन जाएंगे, जे माड़ी करांगे तो माड़े ख्यालात साढ़े हो जाएंगे। ये संगत दे मनसर सब कुछ है। संतां महापुरखां की संगत की जाए तो परमात्मा का रस्ता दसदे है, वो नेक पाक काम करन दा रस्ता दसदे है, वो माड़े काम नहीं दसदे। भाई तू जिसरा अगे जो काम करना है वो छड़ दे, नाम जप, ईश्वर की भगती कर। ईश्वर की भगती सब साधना का साधन, तपस्या की तपस्या। ये विचे सब कुछ आ जाते हैं, दान पुन जो भी करना सब विच आ जाता है। महाराज तीसरी पातशाही सिर्फ मुरशद का हुक्म मनिया, 12 साल पानी लटोया, 12 साल पानी लिया के उन्होंने स्नान कराया, वो ही उन्होंने तपस्या बन गई, वो ही उन्होंने दान पुन बन गए, हर एक चीज़ जो बन गई जो मुरशद का हुक्म मन के काम किया है। हाँ जी, नाम तन मुख उजले होए, हर पाया सच सोए। मन मेरे गुर शब्दी हर पाया जाए, मन मेरे गुर शब्दी हर पाया जाए। गुरु साहब जी बड़े प्यार दे नाल फरमा रहे है, है मन उस मालिक नूं पाण वास्ते सानू केड़ा रस्ता चाहिदा, कौन सानू मिलाएगा? गुर शब्दी पाए। जब तक किसी नूं कोई मुरशद नहीं मिलता इन्ने चिर सानू उस मालिक का रस्ता भी नहीं मिलता। कई बार दस्या कि असी अपनी मर्जी नाल तपस्या कर लईए, योग अभ्यास कर लईए, जो मर्जी कर लईए, वो साडा सारा ही फेल हो जाता है। ऋषि सुखदेव जी वेद व्यास ऋषि के लड़के सन और जिन्होंने जंगल दे विच रह के बहुत बड़ी तपस्या की थी। इन्नी तपस्या की थी कि तपस्या के बल नाल स्वर्गों च पहुँच गए, लेकिन स्वर्गों के मुख्तार जिहड़ा सी उसने स्वर्गों च नहीं रहन दिता कि तेरा मुरशद कोई नहीं, तेरा मुरशद कोई नहीं, तू इत्थे रह नहीं सकता, असी स्वर्गों च भी नहीं जा सकते बगैर मुरशद दे। फिर वापस आए, आके अपने पिता वेद व्यास नूं पुछया कि इस वक्त कोई महापुरख कौन हैगा? उन्हें राजा जनक दसिया कि राजा जनक इस वक्त है, उन्हां दे पास चले जाओ। ये बहुत लंबी साखी है, उन्हां दे पास कई बार गए और वापस मुड़े कि एक राजा ते एक फकीर है, किदां हो सकता है? एक पासे फकीरी और राजे दा किदां मेल हो सकता है? जदों वापस आ जाए निंदिया हो जाए, निंदिया दे नाल तपस्या घटना शुरू हो गई। नारद मुनि जी एक छोटा जिहा नाला सी, उहदे च सवेरे टोकरियां मिट्टी दियां सुके बुढ़ा रूप धारिया उहदे विच सुट्टी जावे। जदों जाके ऋषि सुखदेव ने उधर पुछया कि बाबा तू की कर रहा है? कहिंदा मैं ये पानी बनना है, बन मारना इत्थे। बाबा कदों लगा है? सवेर दा जी, तेरी ते दिहाड़ी एवें चला गई है, जिहड़ी मिट्टी सुटदा उही रुढ़ जांदी है। इत्थे किले ताड़ कोई छापे रख, फिर उहदे उत्ते कख कान पा के फिर मिट्टी पा। नारद मुनि ने कहा कि मेरी ते एक दिहाड़ी गई है, वेद व्यास का लड़का श्री सुखदेव है,
ਉਹਦੀ ਕਿੰਨੇ ਜਨਮਾਂ ਦੀ ਕਮਾਈ ਹੈ ਉਹ ਬਰਬਾਦ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ। ਰਾਜੇ ਜਨਕ ਦੇ ਪਾਸ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਅਤੇ ਫਿਰ ਭਾਵ ਲੈਂਦਾ ਅਤੇ ਫਿਰ ਵਾਪਸ ਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਅਤੇ ਨਿੰਦਿਆ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਔਰ ਕਮਾਈ ਘਟਦੀ ਹੈ। ਆਖਰ ਉਸ ਨੂੰ ਜਾਣਾ ਪਿਆ। ਅੱਗੇ ਰਾਜੇ ਜਨਕ ਨੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਰਾਜਾ ਜਨਕ ਆਪਣੇ ਹੱਥੀਂ ਸੰਗਤ ਦੀਆਂ ਪੱਤਲਾਂ ਚੁੱਕ ਕੇ ਅਤੇ ਇੱਕ ਚਾਰ ਦੁਆਰੀ ਹੀ ਜਿੱਥੇ ਖਾਣਾ ਖਵਾਉਂਦੇ ਸੀ, ਜੂਠੀਆਂ ਪੱਤਲਾਂ ਚੁੱਕ ਕੇ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਰਾਹੀਂ ਬਾਹਰ ਸੁੱਟਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀ। ਉਹਨਾਂ ਹੁਕਮ ਲਾ ਦਿੱਤਾ ਕਿ ਇੱਕ ਸਾਧੂ ਆ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਇਹਨੂੰ ਉੱਥੇ ਦੁਆਰੀ ਦੇ ਲਾਗੇ ਖੜ੍ਹਾ ਕਰ ਦਿਓ, ਅੰਦਰ ਨਾ ਆਉਣ ਦਿਓ। ਖੜ੍ਹਾ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਉੱਥੇ, ਅੰਦਰ ਨਹੀਂ ਆਉਣ ਦਿੱਤਾ ਸੇਵਾਦਾਰਾਂ ਨੇ। ਇੱਕ ਦੋ ਦਿਨ ਖੜ੍ਹਾ ਰਿਹਾ, ਫਿਰ ਪੁੱਛਿਆ ਰਾਜਾ ਜਨਕ ਨੇ, ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਸਾਧੂ ਆਇਆ ਉਹ ਕਿੱਧਰ ਗਿਆ? ਜੀ ਉੱਥੇ ਹੀ ਖੜ੍ਹਾ ਹੈਗਾ, ਉਹਨੂੰ ਬੁਲਾਓ। ਨੁਹਾਲਿਆ ਧੁਆਲਿਆ, ਕੱਪੜੇ ਪਾਏ, ਬਿਠਾ ਲਿਆ। ਸ਼ਹਿਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਾਇਆ ਦੀ ਅੱਗ ਲਗਾ ਦਿੱਤੀ। ਸਨੇਹ ਆ ਗਏ, ਮਹਾਰਾਜ ਸ਼ਹਿਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅੱਗ ਲੱਗ ਗਈ ਹੈ। ਰਾਜੇ ਜਨਕ ਨੇ ਕਿਹਾ, ਹਰੀ ਇੱਛਿਆ, ਮੌਜ ਮਾਲਕ ਦੀ। ਫਿਰ ਕਿਹਾ, ਜੀ ਤੁਹਾਡੇ ਕਮਰਿਆਂ ਨੂੰ ਆ ਗਈ ਅੱਗ, ਹਰੀ ਇੱਛਿਆ, ਮੌਲਕ ਮਾਲ। ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ, ਜੀ ਤੁਹਾਡੇ ਕਮਰੇ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚ ਚਲੀ ਹੈ। ਜਿਹੜੇ ਕਮਰੇ ਦਾ ਨਾਂ ਲਿਆ ਅਤੇ ਰਿਸ਼ੀ ਚੁੱਕ ਕੇ ਆਪਣੀ ਝੋਲੀ 'ਤੇ ਭੋੜੀ ਜਿਹੀ ਅਤੇ ਨੱਸਣ ਲੱਗਾ। ਰਾਜੇ ਜਨਕ ਨੇ ਬਾਹੋਂ ਫੜ ਲਿਆ, ਕਿੱਥੇ ਚੱਲਿਆ, ਕਿਹੜੀ ਤੇਰੀ ਜਾਇਦਾਦ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਸੜਨ ਰਹੀ ਹੈ? ਮੇਰੇ ਸਾਰੇ ਸ਼ਹਿਰ ਨੂੰ ਅੱਗ ਲੱਗੀ ਹੈ, ਮੇਰੇ ਕਮਰੇ ਤੱਕ ਆਈ ਹੈ ਅਤੇ ਮੈਂ ਉੱਠਦਾ ਨਹੀਂ। ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ, ਜੋ ਮਾਲਕ ਦੀ ਮੌਜ ਹੈ ਠੀਕ ਹੈ, ਅਤੇ ਤੇਰੀ ਕਿਹੜੀ ਜਾਇਦਾਦ ਹੈ? ਤੂੰ ਵੱਡਾ ਰਿਸ਼ੀ ਬਣਿਆ ਹੈ, ਬੜਾ ਤਪੱਸੀ ਬਣਿਆ, ਅਤੇ ਮੈਨੂੰ ਤੂੰ ਗ੍ਰਿਸ਼ਤੀ ਬਣਾਉਂਦਾ ਹੈ। ਬੈਠ ਜਾ ਇੱਥੇ ਚੁੱਪ ਕਰਕੇ। ਬਿਠਾ ਲਿਆ, ਇੱਕ ਥਾਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਾਣੀ ਪਾਇਆ, ਇੱਕ ਦੀਵਾ ਜਗਾਇਆ, ਥਾਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਾ ਦਿੱਤਾ। ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ, ਸ਼ਹਿਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੁਕਮ ਲਾ ਦਿੱਤਾ ਕਿ ਸਾਰੇ ਸ਼ਹਿਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਰ ਚੌਂਕਾਂ 'ਚ ਬਾਜ਼ਾਰਾਂ 'ਚ ਡੈਕੋਰੇਸ਼ਨ ਕਰੋ ਅੱਛੀ। ਰਿਸ਼ੀ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਕਿ ਲੈ ਜਾ ਥਾਲੀ, ਨਾ ਪਾਣੀ ਡੁੱਲਣਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਨਾ ਹੀ ਦੀਵਾ ਬੁੱਝਣਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਸਹੀ ਸਲਾਮਤ ਲੈ ਹੀ, ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਨਰਕਾਂ ਨੂੰ ਜਾਏਗਾ। ਹੁਣ ਥਾਲੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਇਹਦਾ ਤਾਂ ਜਰਾ ਮਾਸਾ ਵੀ ਡਿੰਗੀ ਹੋ ਜਾਵੇ ਤਾਂ ਪਾਣੀ ਨਿਕਲ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਹਰੇ ਸ਼ਹਿਰ ਵਿੱਚ ਫਿਰਿਆ, ਸਹੀ ਸਲਾਮਤ ਆ ਕੇ ਥਾਲੀ ਵੀ ਅਤੇ ਦੀਵਾ ਵੀ ਦਿੱਤਾ। ਪੁੱਛਿਆ, ਫਲਾਣੇ ਚੌਂਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਹੋ ਜਿਹੀ ਰੌਣਕ ਸੀ? ਕਹਿੰਦਾ, ਜੀ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਦੇਖੀ। ਫਲਾਣੇ ਬਾਜ਼ਾਰ ਵਿੱਚ ਕਿਹੋ ਜਿਹੀ ਸੀ? ਜੀ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਦੇਖੀ। ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਤੂੰ ਦੇਖੀ? ਜੇ ਮੈਂ ਦੇਖਦਾ ਤਾਂ ਪਾਣੀ ਡੁੱਲ ਜਾਣਾ ਸੀ, ਦੀਵਾ ਬੁੱਝ ਜਾਣਾ ਸੀ, ਇਸ ਕਰਕੇ ਮੇਰਾ ਧਿਆਨ ਦੀਵੇ ਵੱਲ ਰਿਹਾ ਅਤੇ ਪਾਣੀ ਵੱਲ ਰਿਹਾ। ਰਾਜੇ ਜਨਕ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਤੂੰ ਮੈਨੂੰ ਗ੍ਰਿਸ਼ਤੀ ਬਣਾਉਂਦਾ ਹੈ, ਮੇਰਾ ਵੀ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਧਿਆਨ ਜਿਹੜਾ ਉਸ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੀ ਤਰਫ ਹੈਗਾ। ਬੇਸ਼ੱਕ ਮੈਂ ਰਾਜ ਵੀ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਲੇਕਿਨ ਮੇਰਾ ਧਿਆਨ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਸ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੀ ਤਰਫ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ, ਮੇਰਾ ਰਾਜ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਰਹਿੰਦਾ। ਮੈਨੂੰ ਤੂੰ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਨਾ ਕਿ ਗ੍ਰਿਸ਼ਤੀ ਹੈ, ਮੈਂ ਠੀਕ ਗ੍ਰਿਸ਼ਤੀ ਹਾਂ, ਲੇਕਿਨ ਮੇਰਾ ਧਿਆਨ ਜਿੱਦਾਂ ਤੇਰਾ ਥਾਲੀ ਵਿੱਚ ਧਿਆਨ ਰਿਹਾ ਅਤੇ ਦੀਵਾ ਨਹੀਂ ਬੁੱਝਣ ਦਿੱਤਾ, ਪਾਣੀ ਨਹੀਂ ਡੁੱਲਣ ਦਿੱਤਾ, ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮੇਰਾ ਵੀ ਧਿਆਨ ਉਸ ਪ੍ਰਭੂ ਵੱਲ ਹੈ। ਸੋ ਭਾਈ, ਸਾਡੇ ਧਿਆਨ ਨੇ ਕੰਮ ਕਰਨਾ ਹੈ, ਬਗੈਰ ਮੁਰਸ਼ਦ ਦੇ ਅਸੀਂ ਕਦੇ ਨਹੀਂ ਜਾ ਸਕਦੇ। ਪਿਛਲੇ ਇਤਿਹਾਸ ਜਿਹੜੇ ਉਹ ਸਭ ਸਾਨੂੰ ਜਿਹੜੇ ਗਵਾਹੀ ਦਿੰਦੇ ਹੈਗੇ, ਬੜੇ ਬੜਿਆਂ ਨੇ ਮੁਰਸ਼ਦ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ, ਰਿਸ਼ੀ ਮਣੀ ਹੋਏ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੁਰਸ਼ਦ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਪਈ ਹੈਗੀ। ਕੌਣ ਸੀ ਜਿਹਦਾ ਮੁਰਸ਼ਦ ਨਹੀਂ ਸੀ? ਬਗੈਰ ਮੁਰਸ਼ਦ ਦੇ ਕੋਈ ਅੱਗੇ ਜਾ ਨਹੀਂ ਸਕਿਆ। ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਬੜੇ ਪਿਆਰ ਦੇ ਨਾਲ ਫਰਮਾ ਰਹੇ ਹੈ ਕਿ ਮੁਰਸ਼ਦ ਦੀ ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੈ, ਮੁਰਸ਼ਦ ਦੇ ਬਿਨਾਂ ਅਸੀਂ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ। ਹਾਂਜੀ, ਮਨ ਮੇਰੇ ਗੁਰ ਸ਼ਬਦੀ ਹਰ ਪਾਇਆ ਜਾਏ,
मन मेरे गुर शब्दी हर पाया जाए। है मन अगर तू उस हर नू पाना है ते सतगुर दी सलाह मशवर दे नाल ओ जो तैनू शब्द देणगे उहदी कमाई कर मेहनत कर एक दिन वो मालक जरूर तैनू मिलेगा। मेहनत का फल परमात्मा जरूर रख देगा। जगत मजदूरी ना रखे क्यों रखे भगवान, जगत मजदूरी नहीं रखता किसी की तो भगवान भी किसी की मजदूरी नहीं रखता। लेकिन सच्चे दिल नाल कीती जावे सच्चे दिल नाल करे तो फिर नहीं फिर मालक नहीं रखता किसी की मजदूरी। ये ना होवे मुख में राम राम बगल में छुरी उस राम का कोई फायदा नहीं। बगल में छुरी रख ली मुख च राम राम कहना लोगों दसन वास्ते कोई फायदा नहीं है वो नुकसान है। हाँ जी बिन शब्द जग पुलदा फिरदा दरगह मिले सजाए। बगैर शब्द दे गुरु साहब जी फरमा रहे है जग भुलदा फिरदा दरगाह विच सजा मिलेगी। असी आए किस काम वास्ते हैं कर केड़ा रहे हैं सानू उसने पूछना जिन्हें सानू शरीर दिता और इस शरीर के नाल साड़ी सेफ्टी वास्ते हर एक चीज़ पैदा कीती है। एक एक श्वास जड़ा है साड़ा बहुत कीमती है। 24,000 श्वास दिन और रात का मिल रहा है। कबीर साहब जी महाराज एक श्वास की कीमत पाते हैं। कहता हूँ क्या कहूँ क्या बजाऊँ ढोल श्वासा खाली जात है तीन लोग का मूल। कबीर साहब जी महाराज फरमाते हैं मैं की कहवा मैं ढोल बजावा एक श्वास तेरा परमात्मा तो खाली जाता है वो सिमरन तो खाली जाता है। अगर त्रिलोकी भी दिती जाए तो नहीं मिल सकता वो श्वास जेड़े कीमती नहीं मिल सकते। अगर कीमती मिलते अरबा पति शवकार राजे महाराजे उन्हों खरीद सकते लेकिन वो मुल नहीं बिक सकते। तुसी विचार करो एक श्वास की कीमत कबीर साहब ने एक त्रिलोकी भी दिती जाए तो श्वास मिल नहीं सकता। कितने साढ़े श्वास से कितना सानू घाटा पै रहा है ये जड़ा सानू घाटा पै रहा है मनुष्य जन्म के विच ये कभी पूरा नहीं हो सकता। दुनिया के घाटे पूरे हो सकते हैं दुनिया में कोई किसी नू कोई चोरी कर लेगा कोई चीज चुरा लेगा और फिर मुड़ के आ जाती। हजूर एक चोर की साखी सुनाते होंगे सी एक चोर सी वो चोरी करने वास्ते गया अपने पुत्र नू नाल लैके दूरों कहा कि वो जिस घर दीवा जग रहा है मैं 7 बार उसनू लुटिया है 7 बार उसनू लुटिया है। तो पुत ने कहा कि पिता जी 7 बार तुसी लुटिया तो इतने दीवा जग रहा तो साढ़े घर तो दीवा ही नहीं है वापस चलो इस काम विच कोई वर्गत नहीं। मेषां दा साधु बन गया प्रेमी बन गया वह चोरियां छड़ दित्तियां ईश्वर की भगती करना शुरू कर दी। ईश्वर की भगती दे विच बड़ी बरगत है इन्नी होर किसी काम विच बरगत नहीं हैगी जिनी उस मालक की भगती विच बरगत है। हजूर कई बार फरमाते होंगे सी सोना जेब च पा के लै जाओ तुसी ट्रक लोहे का लैओ पर लोहे का सोन लोहा जड़ा वो जेब च पा के तुसी सोना नहीं खरीद सकते। ईश्वर का नाम जड़ा सोने तो भी वध है ये थोड़ा भी बहुता बन जाता हैगा। इस वास्ते महाराज तीसरी पातशाही गुरु साहब जी बड़े प्यार दे नाल फरमा रहे हैं क्योंकि संतां दी बाणी बचारन योग होंदी है जिन्हां ने दिन रात नाम की कमाई की है और उस मालक नू हासिल किया है वो सानू बाणी राहीं समझा रहे हैं। हाँ जी बिन शब्द जग पुलदा फिरदा
दरगह मिले सजाए। सारे जगत नू क्या है गुरु साहब जी के बगैर उस मालक दे नाम दे बिना उस शब्द दे जग सारा भुलता फिरता है। सानू ये समझ नहीं कि असी की कर रहे हैं, अन्ने बाह तुरी जाते हैं, असी किस युग के कर्म कर रहे हैं, असी उस युग में साड़ी उम्र कितनी सी। कई बार बड़ा अफसोस आता है कि बड़े बड़े साइंसदान बड़े बड़े पढ़े लिखे जड़े है जिन्होंने बहुत कुछ बनाया दुनिया के उत्ते, लेकिन वो भी इत्थे आके भुल गए है। इहदे बारे कभी सोचा नहीं कि असी जो कर्म कर रहे हैं ईश्वर के मिलने दे सानू मिलेगा। लखां बरे जिस युग दे विच साड़ियां उमरां सन, अज असी वो कम कर रहे हैं। 100 साल साड़ी उम्र सारी रखी है काल भगवान ने, 100 साल का भी कोई विरला ही आता है। क्या 100 साल के लखां बरें का काम जिहड़ा हो सकता है? इस वास्ते गुरु साहब जी फरमा रहे हैं कि जग भुलदा फिरदा, आप भी भुले सी ना, आप जिहड़ा भुले फिर रस्ते पै जाए वह दुनिया नूं दसदा है कि आ रस्ता भाई माड़ा है, इत्थे अज भुल गए, इत्थे सानूं दुख मिलिया है, दूसरा रस्ता जिहड़ा चंगा हुंदा वह दसदे हैगे। गुरु साहब जी आप भी 22 बार उन्होंने तीर्थ यात्रा की, जग मोशे किते और बड़ा कुछ किया, लेकिन बनया कुछ नहीं। हाँ जी, बिन शब्द जग भुलदा फिरदा दरगह मिले सजाए। इस देही अंदर पंच चोर बस काम क्रोध लोभ मोह अहंकार। गुरु साहब जी बड़े प्यार दे नाल फरमा रहे है इस देही दे अंदर पांच चोर बसदे है, वो केड़े केड़े ने? काम क्रोध मोह लोभ अहंकार। ये सानू लुट रहे है, ये सानू बर्बाद कर रहे है, लेकिन असी समझते नहीं। असी इन्हां नाल बहुत प्यार करते हैं, इन्हां नू असी अपने सखे सहेले समझते हैं, लेकिन ये किसी के सके बने नहीं। क्रोध किसी का सका बनता है? जद यदा दौर आता है ये किसी नू देखता नहीं, ऐसे ऐसे गलत काम कर देता है कि 20 साल सजा कटना पैंदी है। लोह दे विच आके ये गलत काम कर देगा, मोह विच आके कर देगा। इस वास्ते 88,000 वर्ष ऋषि ने तपस्या की थी, 88,000 वर्ष ऋषि ने तपस्या की थी, काम दृष्टि आई, वो ख्याल आया, सारी बर्बाद हो गई, सारी बर्बाद हो गई 88,000 वर्ष की। ये साढ़े दुश्मन साढ़े बिच बैठे है, संत जड़े शब्द की कमाई करते हैं, सब तो पहले इन्हें दुश्मनों के वल ध्यान देंगे कि तेरे दुश्मनी देखी कि इन्हें दे आखे ना लगी, जे इन्हें आखे लगेगा बर्बाद हो जाएगा। तू सतगुर के आखे लग, जो सतगुर तैनू कहता सो कर। तो महापुरख कदे भी माड़ा किसी नू सिक्ख्या नहीं देंदे, वो चंगी सिक्ख्या देंदे कि ईश्वर की भगती करो और साध संगत की सेवा करो, जिहदे नाल साडा आधार होना है। सेवा प्रधान रखी है सारे संतां महापुरखां ने, सारे फकीरां ने, ऋषियां मुनियां ने, पहला सेवा ही रखी प्रधान। जिस तरह हुण असीं दुनिया की मिसाल लै लईए, कोई असीं पौधा लगाउंदे आ उहदा फल लांदे नहीं खा सकते, उहदी बचपने तों सेवा करना पैंदी है, और जद भी उसका समा हुंदा है फिर वह सानू अपना फायदा देगा। किसी पशु की सेवा करते हैं बचपने तो सेवा करते हैं, उहदा असीं पहला ही फायदा नहीं लै सकते, वह भी अपने समय पर सानू फायदा देगा। सब तो पहला सानू सेवा ही करना पैंदी है, और इत्थों ही सारी चलती है कला। सेवा दे नाल मन निर्मल हुंदा है, सेवा करत होवत मन निर्मल, सेवा करदे करदे ये मन जिहड़ा मैला होया ये साफ हो जाएगा, और फिर साडा
भगती वल भी मन मैले भगत ना होवे शब्द न लगे प्यार। जदों मन मैला होंदा है साड़ी भगती पूजती कोई नहीं होंदी, शब्द नाल साड़ा प्यार ही नहीं होंदा, उस पासे साड़ा ख्याल नहीं जांदा चंगे पासे ते। हाँ जी, इस देही अंदर पंच चोर वास, काम क्रोध लोभ मोह अहंकार, अमृत लूटे मन मुख ने बोज, कोई न सुने पुकार। गुरु साहब जी बड़े प्यार दे नाल फरमा रहे है कि साढ़े अंदरों ये जिहड़ी साड़ी खुराक है ये खा रहे है, इन्हां दी खुराक नहीं है, साड़ी खुराक ये खा रहे है, सानू पता नहीं लग रहे है, सानू दिनों दिन डाउन कर रहे है, दिनों दिन साड़ी खुराक खा के सानू कमजोर कर रहे है, लेकिन सानू समझ नहीं आ रही, सानू कोई बूझ नहीं, कोई पता नहीं कि की करना की कर रहे हैं असी, बगैर मुर्शद दे सानू समझ नहीं आ सकती। हाँ जी, अमृत लूटे मन मुखने बोझ, कोई न सुने पुकार, अंधा जगत अंधे वर्तारा, बाज गुरु गुवारा। गुरु साहब जी बड़े प्यार दे नाल फरमा रहे है अंधा जगत अंधा वर्तारा, ये जगत भी सारे जगत नूं क्या संतां दी बाणी जिहड़ी है मुश्तरका है, वह किसी का नाँ नहीं लैंदे, वह सारे जगत नूं कह रहे है कि सारा जगत ही अन्ना है, बाज गुरु दे नेर गुवार च असी फसे है गए, सानू कोई पता नहीं कि असी की कर रहे हैं और की करना चाहिदा है, ये मुर्शद सानू दसेगा कि भाई तू की करना आया है, किस काम नूं आया है। बाणी च गुरु साहब जी फरमाउंदे आ कई जन्म तो पिया कीड पतंगा, कई जन्म गज मीन करंगा, कई जन्म पैंखी सर्प होयो, कई जन्म ऐवर ब्रिख जोयो, मिल जगदीश मेलन की वरिया, चिरा काल ए देह संजरिया। ये देह सानू बहुत चिर दे बाद मिली है, इस जल्दी नहीं मिली, 84 दा चक्कर भुगत के असी आए हैं, ये देह सानू मिली है किस वास्ते मिली है, उस भगवान दे मिलन वास्ते, नेक पाक काम करन वास्ते, उस मालक दे नाल मिलन वास्ते सानू देह मिली, और कोई काम नहीं, सानू चोरियां ठगियां वास्ते नहीं मिली, माड़े कमां वास्ते नहीं मिली, अच्छे कमां वास्ते उस परमात्मा दे नाल मिलन वास्ते मिली, लेकिन असी वो काम करते नहीं, उस पासे साड़ा कोई ध्यान नहीं हो रहा। हाँ जी, अंधा जगत अंधा वर्तारा, बाज गुरु गुबारा, हो मैं मेरा कर कर बिगोते, क्यों चलन चल दया नाल। गुरु साहब जी बड़े प्यार दे नाल फरमा रहे है कि भाई मेरी मेरी करदियां ते असी सारी उम्र ही होया, जो असी कमाने साड़ा इत्थे ही रह जांदा है, जदों असी जाना सानूं कल्लियां ना जाना है, कल्लियां सानूं हिसाब देना पैना है, इत्थे साडे महल माड़ियां रह जानियां, इत्थे साड़ियां जायदादां रह जानियां, इत्थे साडे खजाने रह जांदे है, तुसीं देख लो अखीं देखते देखते राजे महाराजे जा रहे, शाहूकार जा रहे है, बड़े बड़े दुनिया तो आए जड़े जा रहे है, ये कोई रहन दा कम नहीं है, इत्थे ना इत्थे कोई रहा है ना किसे रहना है। कबीर साहब ने इसे वास्ते बाणी च फरमाया, जद देखिया दुनिया दे विच क्या कोई क्या कैम रहन वाली वस्तु है, तो उन्होंने कोई नज़र नहीं आई, इस वास्ते उन्होंने फरमाया, कहता हूँ क्या कहूँ क्या बजाऊँ ढोल, स्वासा खाली जात है तीन लोग का मोल।
कि एक एक सवास साडा जिहड़ा परमात्मा की भगती तू जा रहा है त्रिलोकी भी दिती जावे तो वापस नहीं मिलता। ये साढ़े सवास जाया जा रहे हैं, 24,000 सवास साडा जा रहा है, बड़े बड़िया का जा रहा, छोटिया का जा रहा, किसी अर्थ नहीं लग रहे। कितना घाटा सानू पै रहा है, इस घाटे नू असी किस तरह पूरा कर सकते हैं। दुनिया के घाटे सारे पूरे हो सकते हैं, लेकिन जिहड़ा साडा जिंदगी का घाटा है पूरा नहीं हो सकता। इस वास्ते सानू ईश्वर की भगती करनी चाहिए है, नाम जपना चाहिए है, ताकि जिहदे विच सानू फायदा मिलना है, जां जो असी करन वास्ते आए हैं इस दुनिया के विच। हाँ जी, हाँ मैं मेरा कर कर बगोते क्यों चलन चल दया नाल गुरमुख ऐसो नाम दया सदा हर नाम समाल। गुरु साहब जी बड़े प्यार नाल फरमा रहे, गुरमुख होवे वो नाम संभाले। नाम नू संभालना जड़ा है वो कोई सोने की डली नहीं, नाम जड़ा कि असी ट्रैंकां च पा लेना, वो एक सत है। सत गया तो क्या रहा, सील गया सब झाड़, भगती खेत कैसे बचे जब टूट गई है बाड़। वो सत जड़ा है वो फकीर कैम रखते हैं। कई बार अगे भी दसिया, स्वामी दयानंद जी उन्हां दी समाधि लगी सी, कोई औरत उन्होंने मत्था टेक गई, मत्थे का मुड़का जिहड़ा उन्होंने चरणों में लग गया। जदों उन्हां दी समाधि खुली थले ध्यान आया तो पता लग गया साडा खून पसीना जिहड़ा हर एक दा इको जिहा नहीं हैगा, अलग अलग है। जैसे जैसे असी खाने खांदे हां, जैसे काम करते हैं, जैसी साड़ी संगत है, ऐसा साड़ा खून पसीना हैगा। सारी रात जागते रहे कि मेरा सत भंग ना हो जाए, सारी रात जागते रहे, इनू कहंदे नाम रखना। असी गवा रहे हैं सारे, साढ़े अंदरों ताकत जा रही है, गवा रहे हैं असी, सानू कोई समझ ही नहीं आ रही सानू कितना घाटा पै रहा हैगा। हाँ जी, गुरमुख ऐसो नाम दया सदा हर नाम संभाल, सच्ची बाणी हर गुण गावे नदरी नदर निहाल। गुरु साहब जी बड़े प्यार दे नाल फरमा रहे, सच्ची बाणी हर गुण गावे नदरी नदर निहाल। फकीरां दी नज़र इन्नी पावर होंदी है उहदे विच कि इन्नी किसे चीज़ च पावर नहीं होंदी। कई बार अगे भी दस्या कि हज़रत बहू साहब ने फरमाया है, एक निगाह जे आशिक देखे लखां करोड़ां तारे हो, हज़ार निगाह जे आलम देखे कंधी मोल ना चाड़े हो। रब दा आशिक रब दा प्यारा एक निगाह देख लवे तो कई जीवां नू लखां नू तार देंदा है। कई बार अगे भी दस्या कि तुलसी साहब जी एक मेले दे विच चला गए, संतां दा ख्याल कदी कदी लहर आउंदी है, ये लहर आ गई कि सारे लोग मेरे वल देखन ते मैं सारिआं नू सचखंड लै जां, लेकिन किसे देखिआ नहीं। ये देखिआ कि बुढ़ा जिहा जा रहा, कोई एक कंजरी ही जिहड़ा अपना पेशा छड के फकीरां दी सोबत करदी सी, उसने नज़र भर के देखिआ कि ये या खुद खुदा या खुदा दा प्यारा, ये आम बंदा नहीं हैगा। उधर तुलसी साहब ने भी नज़र कीती, वो लड़की उहदा ध्यान अंदर चला गया खंडा ब्रह्मंडा,
लोट पोट हो गए, जमीन ते गिर गई। तुलसी साहब ने फरमाया कि सारे मेले चो एक लड़की तरी हैगी। इस वास्ते संतां दी मौज होंदी है, वो तो कहिंदे सारे ही तुसी अपने देश चलो, ये साडा घर बार नहीं, ये काल दा देश है, इत्थों कई आए कई चले गए हैगे, जो जो काम कीता उहदी उहनां नूं फायदा मिल गया जां सजा मिल गई। स्वामी जी महाराज भी फरमाउंदे आ जे तो घर है काल का, घर अपना मत जाण, निश्चय करके मानियो जो अब कहू बखाण। भाई ये काल दा देश है, इत्थे बड़े बड़े दुनिया ते आए है, पिछे नज़र मारो कि ऋषि मुनि आए है, संत महात्मा आए है, राजे महाराजे आए है, किधर गए है, चला गए, ये रहन दी जगह नहीं, ना इत्थे कोई रह सकता है। जो इस जिंदगी विच चंगा काम कर जाए उहदा फायदा मिलेगा, अगर जे माड़ा काम करता है फिर उसनूं माड़ा फायदा मिलेगा, फिर चंगा नहीं मिल सकता। हाँ जी, सच्ची बाणी हर गुण गा, नदरी नदर निहाल, सतगुर ज्ञान सदा घट चानन, अमर सिर पात शाह। गुरु साहब जी बड़े प्यार दे नाल फरमा रहे है कि जदों ये सच्चा होके भजन करता है तो ये अंदर पवित्रताई और रोशनी आ जाती है, समझदारी आ जाती है, आप ज्ञाना जब ज्ञान जेड़े साढ़े अंदरों निकल जाते हैं और साढ़े अंदर असली ज्ञान आ जाता है। वो शब्द की कमाई जड़ी, शब्द की जड़ी मेहनत करनी है, वो साढ़े असल ज्ञान है, वो साढ़े अंदर चानन कर देता है, साढ़े अंदर रोशनी कर देता है, पवित्र कर देता है सानू। हाँ जी, सतगुर ज्ञान सदा घट चानन, अमर से पात शाह, अनदिन भगत करे दिन राती, राम नाम सच ला। गुरु साहब जी आण दिन दस रहे है, आण दिन भगती करनी बड़ी औखी है, रोजाना काम करना जड़ा बड़ा औखा है, जिन्हें जिन्हें फकीर कीता उन्होंने पता है। एक दिन नाल बनता कुछ नहीं, जिंदगी का कोरस है, असी उस परमात्मा का नाम हर वक्त लेंदे रहिए, चलदियां फिरदियां काम काज करदियां भी, ये नहीं कि असी एक दिन नाम लैके उस मालिक की भगती करके तो कई महीने पूंढ के लै ना ही ना लईए, नहीं, फकीर नहीं। जिन्हां दे विच रब्बी प्यार होंदा है वो डरदे नहीं हैगे, आशिक नहीं डरदे मौत कोलों, भावें सूली चढ़ना पै जावे, नच नच के पीर मना लैण दिओ, भावें कंजरी बनना पै जावे। साईं बुल्ले शाह ने फरमाया कि आशिक जड़े वो मौत तो डरते नहीं, भावें सूली ते चढ़ना पै जाए, वो डरते नहीं, वो ईश्वर की भगती करते हैं। साईं बुल्ले शाह ने फरमाया कि मैनू अपने पीर नू मना लैण दिओ, बेशक मैनू कंजरी कह दिओ, मैनू नच नच के मना लैण दिओ। फकीरां ने जिस तरीके नाल होया उस खुशी नहीं लैण की कोशिश की मुरशद की, जिहड़ी खुशी लोह लाख विच इत्थे भी और दरगाह विच भी कम देंदी है, उस खुशी नू लैण वास्ते जो भी बेश बनाना होया बनाना, जो काम करना सी कर कीता उन्होंने, तपस्या करके आए है, ते बाबे फरीद दी माता ने उहदे बाल सवारन वास्ते बह गई, जदों एक बाल नू खिंचिया ते बाबे फरीद ने सी वटी। माता ने कहा अजे तेरी भगती पूरी नहीं हुई, तेरी भगती पूरी नहीं हुई, जिन्हें दरख्तों के तू फल तोड़ के खाँदा रहा है, पत्ते खोल तोड़ के खाँदा रहा है,
कि उन्हां नूं दुख नहीं होंदा रहा। तेरा एक बाग पुटिया तो तुसी वटी है, दर्द होई है, कि उन्हां नूं तकलीफ नहीं सी होंदी? ये तेरी भगती मंजूर नहीं। उस वक्त लिखिया उन्होंने, जाल जराना माई ने तरस किया, जाल जराना माई ने तरस किया, क्या जा फकीरी नू टोल बेटा, दुख सुख दे वल नहीं ध्यान करना, सदा रखनी उसकी चाह बेटा। काठ की रोटी बना के उसके गल च पा दी सी, 12 साल नहीं अन्न तू खामना है, रोटी काठ दी नाल नभा बेटा। सज्जन आन भलाम दे पीर बख्शा, सदा देखना उसका राह बेटा। ये काठ की रोटी जड़ी है ये नाल कटने जे 12 साल, देखी किसे दा फल जां पत्ता ना तोड़ी। तो दुनिया के सज्जन आउणगे समझाणगे, देखी उन्हां दे आखे ना लगी। सदा उस परमात्मा का राह देखदा रहना, उस ईश्वर का राह वल ध्यान देना हैगा। बाबे फरीद दी माई ने फरीद नूं शब्द दिता। फरीद नूं दरअसल बाबे फरीद दी माई ने ही भगती कराई उहदे पासों। छोटे जे बच्चे नूं ही कहिंदी सी कि ए बेटा नमाज पढ़िया कर। उसने कहना नमाज पढ़िया की मिलता? असी हुण भी कोई बच्चा आखे नहीं लगता उन्हूं, असी कहने तो आखे नहीं लगता, लेकिन असी पहली उम्र दे विच जे उसनूं कोई पट्टी पढ़ावांगे, कोई जाच दसांगे तो वह तोड़ तक चलेगा। जे असी अगों जा के उन्हें समझावे उदियाँ कई सोसाइटियां बन जांदियां, वह समझदा ही नहीं। बाबे फरीद नूं छोटे जे बच्चे नूं ही उहदी माता ने नमाज पढ़न की कोशिश करानी, नमाज पढ़िया कर। उसने कहना नमाज पढ़िया की मिलता? कोई फकीर मिलिया, उसनों उस माता ने कहा कि मेरा बच्चा नमाज नहीं पढ़ता, अगर जे मैं कहनी है नमाज पढ़िया कर तो मैनू कहिंदा की मिलता है, मैनू नहीं पता की मिलता है। उसने कहा माता तू एक टगे की शक्कर लैके दी सफ दे थले रख दिया कर, जदों ये कहेगा की मिलता तू कहीं शक्कर मिलती है। रोज़ बाबे फरीद ने जद नमाज पढ़नी, जदों सफ पुटनी तो शक्कर पई होंदी सी, जाने चस्का हो गया फिर, और बिला आखे ही अपनी मर्जी नाल ही शौक पैदा हो गया, अपनी मर्जी नाल ही पढ़ना शुरू करती। एक दिन शक्कर रखन दा चेता नहीं रहा माई नूं, परमात्मा दे अगे फरियादां करन लगी कि है मालक जे अज शक्कर नहीं मिली तो मेरे बेटे ने नमाज नहीं पढ़नी, तू मेरे ते कृपा कर दया कर। जदों नमाज पढ़ी उसने सफ पुटी तो शक्कर थले पई सी। माता ने पूछया बेटा अज भी तैनू शक्कर मिली है? कहिंदे हाँ मिली है, रोज़ मिलती अज की मिलनी है? कहिंदे बस हुण परमात्मा की ड्यूटी हो गई है, मेरी ड्यूटी खत्म हुई। इस तरीके नाल बाबे फरीद नूं बंदगी कराई है उहदी माता ने। एक पातशाह का लड़का पढ़ता नहीं सी, वह कबूतरां दी शौक सी, उन्हां नूं कबूतर डाउंदा रहिंदा सी, ते फकीर बड़े ढंग नाल बंदे दा मुहारा पोड़दे है, ये छेती नहीं मुड़िया जांदा। किसे फकीर नूं पातशाह ने कहा कि मेरा लड़का जने पढ़ता नहीं, ये कबूतरां दा बड़ा शौकीन हैगा, कबूतरां नूं डाउंदा है। कहिंदे कोई गल नहीं, वह फकीर उहदे नाल मिल गया, कबूतर डाणा शुरू कर दिते। फकीर ने कहा बेटा असी 2 जने होया, कबूतर थोड़े है, कबूतर होर मंगा। पातशाह का हुक्म होना होर मंगा ले। एक 2 दिन के बाद क्या बेटा कबूतर बहुत हो गए है, हुण असी इन्हां नूं बुलाउणा कि इन्हां दे परां दे उत्ते नां लिखो।
नंबर लिखो, उन्होंने परां ते लिखिया, उन्हें अल्फ लिखिया, बे लिखिया, पे लिखिया, ते लिख लिया, इदा वो मारी सारी परां दे उत्ते लिखी। दूजे तीजे दिन क्या बेटा, ये तो सिर्फ अल्फ लिखे है, असी हुण बुलाउणा किदां, इन कबूतरां दा नां लिख, लफज ला, कितने लफज लिखदे आ कबूतर दे नां नूं। वो लड़का उस पासे दे रुक हो गया, फिर उन्हां दे नां लिखण वास्ते वो जोड़ करना शुरू कर दिते कि कितने लफज लगदे आ कबूतर लिखण दा नां लिखण वास्ते। मतलब की कि आस्ते आस्ते फकीर ने उहदी मुहार जिहड़ी मोड़ लई, ध्यान उधर ला दिता पढ़न वल, ते कबूतरां दा ध्यान हटा दिंदा। इसे तरह संत महापुरख साढ़े दुनिया ते जदों आउंदे आ ते साढ़े ध्यान नूं बदलदे आ, सिर्फ उन्हें साढ़े ख्याल नूं ही बदलना है। जिहड़ा साडा ख्याल बुराइयां ते जांदा है, वह साडा ख्याल अच्छे पासे चला जाए, वह इसे पासे तकीद करदे आ। इसे पासे सारी उम्र सानूं समझांदे रहिंदे आ कि भाई अपने ख्याल नूं तब्दील कर, और कोई तब्दीली करन दी जरूरत नहीं है, कोई कपड़े की तब्दीली नहीं करनी, कोई होर चीज़ तब्दीली नहीं करनी, जिहड़ी आम पखंडी साधु करी फिरदे हैगे आ, जो जैसा बेश है वैसा ठीक हैगा, लेकिन अपने मन की तब्दीली करनी है। जिहड़ा मन साडा बुराइयां करता है वह अच्छे पासे दे लग जाए। इहदे वास्ते संत महापुरख जितने भी दुनिया ते आउंदे है वह सदा वास्ते सानू यही समझाउंदे है, साडा वह कांडा बदल देंदे, जिदा गड्डी का कांडा बदल देंदे है, वह दूसरी लैन ते गड्डी हो जाती है। इसे तरह साईं बोले शाह नूं शाह नैत ने अपने पनीरी पुटद्या ही सबक दे दिता सी। पनीरी पुटद्या शाह नैत ने सबक दे दिता, बोलिया रब का की पाना, इधरों पुटना तो इधर लाना। वो पनीरी पुट के ला रहा सी, कहिंदा कि रब का की पाना है, इधरों पुटना इधर लाना, कि दुनिया वालों मन पुट के ईश्वर की तरफ लगाना है, ये रब का पाना है, और असी बहुत ही बहुता काम नहीं करना, सिर्फ अपनी तब्दीली करनी है। हाँ जी, अन दिन भगत कर दिन राती, राम नाम सच ला, नानक राम नाम निस्तारा, शब्द रते हर पाए। गुरु साहब जी बड़े प्यार दे नाल फरमा रहे है, क्योंकि संत सिर्फ जिस तरह पिछे दसिया है कि नाम दा आसरा रख के साडे ख्याल नूं बदलदे है। गुरु साहब जी शब्द समाप्त करदी होई बड़े प्यार नाल फरमा रहे है, मुड़ के पढ़ो, नानक राम नाम निस्तारा, शब्द रते हर पाए। गुरु साहब जी जो फरमा रहे है कि राम नाम, फकीर नाम जपते है, नाम जपते जपते ही उन्हां दे विच ओह पावर हो जाती है, वह ताकत हो जाती है कि जिहड़ी मालक दे पासे जाण दी, ईश्वर नूं मिलण दी, और ईश्वर दे नुक्ते जिहड़े है किस तरह असीं मिल सकते हैं, किस काम नाल मिल सकते हैं, वह सारे फकीरां नूं हासिल हो जाते। इस तरह अगे भी कई बार दसिया है कि गुरु द्रोणाचार्य पांडवों का गुरु सी, एक पील का लड़का सी, उसने भी कहा गुरु द्रोणाचार्य नूं कि मैनू भी तुसी सिख बना लो, मैनू भी विद्या दे दिओ, नाम दे दिओ, उन्हें गरीब करके उन्हें नाम नहीं दिता। उसने एक मिट्टी का पुतला बना के उसका, गुरु द्रोणाचार्य का मिट्टी का पुतला बना लिया, पूरा पूरे नक्शे बना लिया, वो जंगल में एक कुठिया झोंपड़ी पा ली, बड़ी साफ सुफ जगह रख के वो फोटू रख लिया, और रोज़ जाप करे तो रोज़ ध्यान उसका रखे, ध्यान करद्या करद्या वो गुरु द्रोणाचार्य के जेडे सिवत सन, जेड़े उहदे विच गुण सन, वह गुण लड़के विच आ गए। जदों वह गुण लड़के दे विच आ गए
तो गुरु द्रोणाचार्य दे विच की गुण सी कि जदों एक तीर मारदे किसी जानवर नूं ते तीर अगों फट के ते जानवर का मूँह बन लैंदा सी। जद उसने तीर मारिया तीर फट के ते मूँह बन लिया जानवर का। गुरु द्रोणाचार्य पंजे पांडव वो भी नाल सन सैर करते करते आए जंगल देखिया। जदों वो ध्यान किया उधर वो जानवर देखिया आपस अंदर इशारे देन लगे भी ये कौन है किन किया ये काम। गुरु द्रोणाचार्य ने पूछा कि किन ये काम किया है। कुदरती वो लड़का मिल पाया लड़के ने पूछा कि तू दस सकता है कि यह काम किन किया है। कहते जी वो मैं किया है। तू किस तरह किया है। मैं गुरु द्रोणाचार्य पासों नाम लिया वो गुण मेरे विच आ गए है। असी नाम तैनू दिता नहीं। पांडवों ने कहा कि असी बड़े प्रेमी तुहाडे नाल रहने ये गुण सानू भी नहीं तुसी दस्या कदी जिहड़ा इसने पा लिया। उन्हां नू अपनी झौंपड़ी दे विच लै गया कि आ मेरी झौंपड़ी है आ देखो तुहाडा सरूप है। मिट्टी का बुत बनाया है ये तुहाडा सरूप है। मैं बैठ के दे अगे तुहाडा ध्यान धरदा रहा। जो बाणी च भी लिखिया ज्ञान ध्यान तुन जानिए कथ कहावे सोए। जिहड़ा ज्ञान है वह गल्लां दा ज्ञान नहीं है। साढ़े अंदर जिहड़ी तुन आ रही है शब्द आ रहा है जिहदा उस शब्द नाल मिलावट हो जाती है वह पूरा ज्ञानी बन जाता है। वो अंदर वह तुन शब्द जिहड़ा आंदा है वो नाल मिलावट हो जाती है वह ज्ञानी बन जाता है। लेकिन जब तक साडा पूरा ध्यान नहीं इन्ना चर शब्द साढ़े अंदर नहीं प्रगट नहीं होएगा। जदों साडा पूरा ध्यान हो जाएगा टिक जाएगा कागर हो जाएगा जगसुई हो जाएगा तो फौरन वह शब्द जड़ा है प्रगट हो जाएगा। जाके दसिया देखो जी तुहाडा स्वरूप मैं इहदे अगे बैठ के जाप करदा रहा तुहाडा ध्यान धरदा रहा तुहाडे ध्यान दे नाल ही तुहाडे गुण जिहड़े मेरे विच आ गए। गुरु द्रोणाचार्य ने देखिया जिसले तो मन गए कह लगे तू नाम तो लिया लेकिन दशना नहीं दीती। कह लगे दशना ले लो जी। उहदा सज्जा अंगूठा कट दिता कि अगे वास्ते तू ये तीर चलाएगा नहीं। मकसद यह है कि उन्हें ध्यान धरिया बेशक उन्हें अंगूठा कट दिता सही वो तो कोई बात नहीं लेकिन वह पूरा ध्यान से पूरा ध्यान धर के उसने वो गुण ले ले। इस तरह गुरु साहब जी फरमा रहे हैं कि जब तक साडा पूरा ध्यान नहीं होंदा सानू वो गुण आउंदे नहीं। जदों साडा पूरा ध्यान हो जाएगा तो मुरशद के गुण जड़े ने वो जरूर साडे विच आ जाणगे। जो बाणी च फरमा रहे गुरु साहब जी ठीक फरमा रहे। हाँ जी नानक राम नाम निस्तारा शब्द रते हर पाए।